तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आज हमारे पास आ गई एक एसी रिपेयर की कॉल। तो मैं और बेरोआ का दोनों निकल जाते हैं एसी रिपेयर करने के लिए। तो दोस्तों वहां पर पहुंचकर हमने इंडोर को पूरी तरह से खोल दिया है और इंडोर खोलने पर पता चलता है कि यह E4 का एरर दे रहा है। तो प्रॉब्लम आउटडोर में है। तो दोस्तों इसके बाद हम दोनों पीछे की साइड चलते हैं और आउटडोर को भी पूरी तरह खोल देते हैं। जब पूरी तरह आउटडोर को खोलने के बाद चेक किया तो हमने देखा कि जो कंप्रेसर की थिम्बल हैं वो जली हुई हैं। तो इनके जलने का कारण भी पता करेंगे और इनको भी रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों इनके जलने के कारण था सेंसर, जो ख़राब होने के कारण कंप्रेसर बार बार ट्रिप मारा था। तो सबसे पहले हमने दोनों सेंसर चेंज किए, उसके बाद थिम्बल चेंज की और एसी कंप्लीट कर दिया। धन्यवाद।